सूटकेस को इलेक्ट्रिक स्कूटर पर रख कर पापा की परी ने देखो भाई क्या मस्त कमाल की जुगाड़ बना दी, एयरपोर्ट से घर जाने वाली। अक्सर आप लोग चाइना वाले वर्कर्स की स्पीड देखकर उनकी वीडियो को तो लाइक करते ही होगे, लेकिन भाई इंडिया के रहने वाले ये भैया की 10 पेपर बंडल को मिक्स करने की स्पीड को देखकर आज आप लोग इनकी वीडियो को भी 1 लाइक तो शायद कर ही दोगे। कार्डबोर्ड की इतनी सारी सीट को जब एक साथ काटा जाता है तो देखो ये कितनी ज्यादा सेटिस्फाइंग लगती है। देखो अमेरिका के करोड़पति लोग इस तरह के ऑटोमेटिक गेट अपने घर में लगवाते हैं, जो कि भाई देखने में बड़े ही कमाल के लगते हैं। ये दीदी का बॉयफ्रेंड को आई लव यू बोलने का तरीका देखना कितना कमाल का है। और हाँ, कोई भी जानकारी आपको अच्छी लगी तो प्लीज दोस्तों एक लाइक जरूर से कर देना।